राधे राधे। हमें बड़ा सुख वृंदावन मिलता धाम है की जय। बांके जब आप बिहारी लोगों लाल को की जय। जय दर्शन श्री करते हैं राधे ना, तो श्याम। हमें एक आध्यात्मिक सुख मिलता है। और हमें आपको देख के सुख मिलता है कि कोई की इच्छा पूरी हुई है। साधु एक आया है जो त्रैगुण के आगे की बात कर रहा है। आपने जिनको भी जवाब दिया अभी भी यही बोल रहे हैं कि नाम ही बस सब केवल वही है। जी, गुरुवाणी जी और जितने भी ग्रंथ हैं, जितने भी संत हैं, सबका सार है नाम। नाम और साधु सेवा, साधु संग, सत्संगत, बस इसी से पार होगा। अगर भगवान नाम, हरि नाम आप जप रहे हैं तो जिधर जाना चाहेंगे, निराकार साकार जो अनुभव करना। खास बात है संसार का चिंतन छूटना। जिसे ठीक निशाने पे तीर मारना है, उसको इधर डाल नहीं देखनी, चिड़िया नहीं देखनी। नेत्र मारना है तो नेत्र ही केवल देखने हैं।